ट्रूडो इन इंडिया, खालिस्तान रेफरेंडम हेड इन कैनेडा। इंडिया ने यह देखा कि भी कनेडा तो असी सिखा बदनाम करने कनेडा वाले लोग नफरत कर एयर इंडिया वर्गा हादसा करवाया, 329 बेगुनाह जड़े मुसाफर मरवाए और मीडिया ट्रायल किवें चलाया, सिखा किवें बदनाम किया। 2018 दे विच जिवें जस्टिन ट्रूडो नूं जिहड़ा बेइज्जत किया गया, किवें उन्होंने एक अटवाल नाँ का बंदा जिहड़ा जिहदा वीज़ा जां जिहनूं विच वाड़न च रोल ही जिहड़ा उन्होंने वैनकूवर स्थित इंडियन कौंसलेट का सी, उहदी एक पिक्चर जिहड़ी है क्योंकि वह कन्विक्ट सी क्रिमिनल सी, वह जस्टिन ट्रूडो की वाइफ नाल जो ला के जदों फाइनल डिनर होया, देखो जी एक खालिस्तानी टैररिस्ट के नाल उहदी वाइफ खड़ी है और जस्टिन ट्रूडो खड़ा है। वियतनाम वालियां प्रेस कॉन्फ्रेंस उही गल्लां बाइडन ने कीतियां, फ्रीडम ऑफ प्रेस, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, मीडिया, ह्यूमन राइट्स, वो सारियां गल्लां कीतियां, पर ट्रूडो ने उन्हां दी धरती ते खलो के कीतियां। बदकिस्मती नाल ट्रूडो नूं लगदा है कि मोदी दीआं घरेलू नीतियां दा असर उन्हां दे अपने सियासी भविख ते वी पवेगा। वो ना सिर्फ मोदी तो दूरी बना के रखना चाहते हैं सगों उन्हां दीआं अखां विच अखां पा के भी देखना चाहते हैं। एक पासे 70 मैंबर पार्लियामेंट इन्हूं रिशि सुनक नूं लिख के दिंदे ने कि तू जाके सवाल चुकना, और उदों तां इह मुकर गया कि जी इह ऑलरेडी फॉरन ऑफिस ने भी लिया होया जां दूजा इस दे उत्ते उन्हूं लांता पईआं। हुण जिहड़ा है ਉਹ ਉਹਨੇ ਇਹ ਦੇਖਦੇ ਆ, ਸੁਨਕ ਕਨਫਰਮਸ ਰੇਜ਼ਿੰਗ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਸਿੱਖਸ ਡਿਟੈਂਸ਼ਨ ਵਿਦ ਮੋਦੀ ਰਿਪੋਰਟ। ਵਟ ਡਿਡ ਰਿਸ਼ੀ ਸੁਨਕ ਸੇ ਟੂ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਅਬਾਊਟ ਦਾ ਕੇਸ ਐਂਡ ਹਾਊ ਡਿਡ ਹੀ ਰਿਸਪੋਂਡ ਵਿਦਆਊਟ ਆਨਸਰਸ ਟੂ ਦੀਸ ਕੁਐਸਚਨ ਦਾ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਟਾਕ ਇਜ਼ ਮੀਨਿੰਗਲੈਸ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੀਕਮ ਅਦਾਬ, ਅਰਜ਼ ਮਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਹੋਸਟ ਨੀਲਮ ਕੌਰ ਦਾ ਟੀਵੀ ਰਿਪੋਰਟ ਦੇ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਅਤੇ ਸਰੋਤਿਆਂ ਨੂੰ ਜੀ ਆਇਆਂ ਕਹਿੰਦੀਆਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸੱਚੋ ਸੱਚ ਵਿੱਚ ਜੁੜੇ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨਾਲ ਦੇਸ਼ਾਂ ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ ਤੋਂ ਜੁੜ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਖਾਲਸਾ ਨਾਲ ਫਿਰ ਸੈਂਟਰ ਦੇ ਸੰਚਾਲਕ ਡਾਕਟਰ ਅਮਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੁਸਾਨੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਟੂਡੀਓ 'ਚ ਪਹਿਲਾਂ ਮੌਜੂਦ ਨੇ, ਆ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਕੇ ਅੱਜ ਦੇ ਅਹਿਮ ਸ਼ੋਅ ਸਪੋਰਟ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਤਜ਼ੀਆ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ। ਜੀ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਹਾਂਜੀ ਨੀਲਮ ਕੌਰ ਜੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਅਤੇ ਦੁਨੀਆ ਭਰ 'ਚ ਬੈਠੇ ਸਾਡੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਪਿਆਰੇ ਸੋਹਣੇ ਸਿਆਣੇ ਟੀਵੀ 84 ਦੇ ਵਿਊਰਸ ਨੂੰ ਵੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ, ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਪਿਆਰੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਭੈਣਾਂ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ। ਜੀ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ, ਜੀ ਨੂੰ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸੱਚੋ ਸੱਚ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ। ਜੀ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ, ਅੱਜ 12 ਸਤੰਬਰ 2023, 28 ਭਾਦੋ ਨਾਨਕ ਸ਼ਾਹੀ ਸੰਮਤ 555 ਦਾ ਦਿਨ ਹੈ, ਅਤੇ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ 15 ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਅਤੇ ਸਰੋਤਿਆਂ ਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੱਸ ਦਿਓ ਵਿਊਅਰਸ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਹੱਕ ਸੱਚ ਇਨਸਾਫ਼ 'ਤੇ ਪਹਿਰਾ ਦਿੰਦਾ ਇੱਕੋ ਇੱਕ ਚੈਨਲ ਟੀ ਵੀ 84 ਨੂੰ ਦੇਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਸਪੈਕਟਰਮ ਕੇਬਲ, ਆਰਸੀਨ ਕੇਬਲ, ਪੈਲਫਿਲਮ ਕੈਨੇਡਾ, ਰੋਕੂ, ਜਾਦੂ ਬਾਕਸ, ਸ਼ਾਵਾ, ਫੇਸਬੁੱਕ ਟੀ ਵੀ 84 ਦੀ ਐਪ ਰਾਹੀਂ ਔਨਲਾਈਨ ਸਟ੍ਰੀਮਿੰਗ ਐਂਡ ਆਈ ਪੀ ਬਾਕਸ 'ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਟੀ ਵੀ 84 ਨੂੰ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਵਿਊਅਰਸ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਟੀ ਵੀ 84 ਨਾਲ ਜੋ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸੱਚੋ ਸੱਚ ਨਾਲ ਫੇਸਬੁੱਕ ਰਾਹੀਂ ਜੁੜੇ ਤਾਂ ਇਸ ਨੂੰ ਵੱਧ ਲਾਈਕ ਕਰੋ ਅਤੇ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ, ਅਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਯੂਟਿਊਬ 'ਤੇ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਵੀ ਕਰੋ। ਇਹ ਵੀ ਦੱਸ ਦਿਓ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਟੀ ਵੀ 84 ਦੀ ਐਪ ਨੂੰ ਐਂਡਰਾਇਡ ਐਂਡ ਐਪ ਸਟੋਰ 'ਤੇ ਡਾਊਨਲੋਡ ਕਰਕੇ ਜੋ ਟੀ ਵੀ 84 ਦੀ ਲਾਈਵ ਸਟ੍ਰੀਮ ਹੈ ਉਸਨੂੰ ਤੁਸੀਂ 24 hours ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਸੋ ਵਿਊਅਰਸ, ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅੱਜ ਦੀ ਸਪੋਂਸਰਸ਼ਿਪ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ, ਕਿ ਅੱਜ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸੱਚੋ ਸੱਚ ਨੂੰ ਸਪੋਂਸਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ ਨਿਊ ਜਰਸੀ ਤੋਂ ਨਾਨਕ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸ ਹੋਰਾਂ ਵੱਲੋਂ। ਸੋ ਇਹਨਾਂ ਸੁਨੇਹਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਕਿ ਜੇ ਕਬੂਤਰ ਬਿੱਲੀ ਵੇਖ ਅੱਖਾਂ ਮੀਚ ਲਵੇ ਤਾਂ ਉਹ ਬਚ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ। ਸੋ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਕੁਝ ਗਲਤ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉੱਥੇ ਸੱਚ ਬੋਲਣ ਦੀ ਹਿੰਮਤ ਰੱਖਿਆ ਕਰੋ। ਜੋ ਬੋਲ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਉਸਦੀਆਂ ਲੱਤਾਂ ਨਾ ਖਿੱਚੋ ਜੋ ਸੱਚ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਹੋਵੇ। ਸੋ ਸੱਚ ਹੱਕ ਇਨਸਾਫ਼ 'ਤੇ ਪਹਿਰਾ ਦੇਣਾ ਹੀ ਅਸਲ ਮਾਇਨੇ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖੀ ਹੀ ਹੈ। ਸੋ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ 'ਤੇ ਅਟੁੱਟ ਭਰੋਸਾ ਰੱਖੋ। ਜੇ ਭਾਰਤ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਕਰਕੇ ਤੋੜ ਸਕਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਪੰਜਾਬ ਭਾਰਤ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਤੋੜ ਸਕਦਾ? ਜ਼ਰੂਰ ਤੋੜੇਗਾ, ਭਰੋਸਾ ਰੱਖੋ ਗੁਰੂ 'ਤੇ। ਸੋ ਅਖੀਰ ਭਾਜੀ ਮੋੜਨੀ ਤਾਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲਹੂ ਵਿੱਚ ਹੀ ਹੈ। ਸੋ ਟੀ ਵੀ 84 ਦਾ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਪੰਥਕ ਸੋਚ ਨੂੰ ਸਲਾਮ, ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ। ਸੋ ਅੱਜ ਦੀ ਸਪੋਂਸਰਸ਼ਿਪ ਲਈ ਅਸੀਂ ਨਾਨਕ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸ ਔਰਾਂ ਦਾ ਤੈ ਦਿਲ ਤੋਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਔਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਅਪੀਲ ਅਤੇ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸੱਚੋ ਸੱਚ ਨੂੰ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰਮੋਟ ਕਰੋ, ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਸਪੋਂਸਰਸ਼ਿਪ ਕਰੋ। ਸਪੋਂਸਰਸ਼ਿਪ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਕਾਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਸਾਡੇ ਫੋਨ ਨੰਬਰ 'ਤੇ 5166619 1984, ਸੇਮ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਵਟਸਐਪ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ
ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਈਮੇਲ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ info@tvreport.tv ਤੇ। ਸੋ ਵਿਊਅਰਸ, ਪਹਿਲੇ ਸੈਗਮੈਂਟ ਵਿੱਚ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ G20 ਸਿਖਰ ਸੰਮੇਲਨ ਵਿੱਚ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜਸਟਿਨ ਟਰੂਡੋ ਨੇ ਵੀ ਸ਼ਮੂਲੀਅਤ ਕੀਤੀ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਭਾਰੀ ਦਬਾਅ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਵਿਚਾਰਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰਗਟਾਵੇ ਦੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦੇ ਸਿਧਾਂਤ ਤੇ ਡਟ ਕੇ ਪਹਿਰਾ ਦਿੱਤਾ। ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਭਾਰਤ ਨੂੰ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਮਾਮਲਿਆਂ ਵਿੱਚ ਦਖਲ ਅੰਦਾਜ਼ੀ ਕਰਨ ਤੋਂ ਵਰਜਿਆ। ਇਹ ਬਹੁਤ ਮਜ਼ਬੂਤ ਅਤੇ ਦਲੇਰਾਨਾ ਜਿਹੜਾ ਸਟੈਂਡ ਹੈ। ਸੋ ਇਸ ਲਈ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਜਿਹੜੀ ਜਸਟਿਨ ਟਰੂਡੋ ਨੂੰ ਯਾਦ ਰੱਖੇਗੀ। ਸੋ ਲੇਕਿਨ ਭਾਰਤੀ ਹਾਕਮ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਟੋਡੀ ਕਰਿੰਦਿਆਂ ਨੇ ਜਸਟਿਨ ਟਰੂਡੋ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਬੜੀ ਨਫ਼ਰਤ ਭਰੀ ਜਿਹੜੀ ਮੁਹਿੰਮ ਹੈ ਉਹ ਵਿੱਢੀ ਹੋਈ ਹੈ ਔਰ ਉਹ ਟਰੂਡੋ ਦੇ ਦੌਰੇ ਨੂੰ ਅਸਫਲ ਸਾਬਤ ਕਰਨ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਸੋ ਇਸ ਬਾਰੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਚਾਹਾਂਗੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਣੇ ਰਹਿਣਾ, ਦੇਖਣ ਸੁਣ ਲਿਆ ਲਿਖਣ ਲਈ ਤੁਹਾਡਾ ਸਭ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜੀ। ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਵਿਚਾਰਾਂ ਨੇ? ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਅੱਜ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨੂੰ ਸਪੌਂਸਰ ਕਰਨ ਲਈ ਅਸੀਂ ਨਾਨਕ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸ ਨਿਊ ਜਰਸੀ ਵੀਰਾਂ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰਦੇ। ਇਹ ਬੜਾ ਡੈਡੀਕੇਟਡ ਪਰਿਵਾਰ ਹੈ ਔਰ TV84 ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਪੂਰੀ ਮਜ਼ਬੂਤੀ ਨਾਲ ਖਲੋਤੇ ਨੇ, ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇਖਦੇ ਨੇ ਜਦੋਂ ਪਹੁੰਚ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਕਾਰੋਬਾਰ ਹੈ ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਟਰੈਵਲ ਵੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਜਦੋਂ ਮੌਕਾ ਬਣਦਾ ਫਿਰ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇਖ ਕੇ ਆਪਣੀ ਇਨਪੁੱਟ ਵੀ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਔਰ ਜੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਲੱਗਦਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਵੀ ਜੇ ਕਾਸ਼ ਹਰ ਸਿੱਖ ਇਸ ਜ਼ੀਲ ਜਾਂ ਡੈਡੀਕੇਸ਼ਨ ਵਾਲਾ ਹੋਏ, ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜਾ ਅਮੀਰ ਹੈ ਜਾਂ ਜਿਸ ਨੂੰ ਗੁਰੂ ਨੇ ਸਾਧਨ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਫਖਰ ਵੀ ਮਹਿਸੂਸ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਵੀ ਕੋਈ ਹਰਿਓ ਬੂਟ ਰਹਿ ਹੋ ਰਹੀ। ਬਹੁਤ ਵਾਰ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਵਪਾਰੀ ਬਿਰਤੀ ਸਾਡੇ ਵੀਰ ਨੇ ਉਹ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਕਿ ਵੀ ਉਹ ਪੰਥਕ ਕੌਜ਼ ਨਾਲੋਂ ਦੂਰ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਵਪਾਰਕ ਹਿੱਤ ਜਾਂ ਜਿਹਨੂੰ 100 ਦਾ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਉਹ 100 ਕਦੇ ਪੂਰਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੈ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਪਰ ਉਹ ਵਿਰਲੇ ਟਾਵੇਂ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਦੀ ਰਹਿਮਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਗੁਰੂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਭਾਗ ਵੀ ਲਾਏ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਔਰ ਉਹ ਉਸ 'ਚੋਂ ਵੀ ਇਹ ਖੁਦ ਵੀ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਨਹੀਂ, ਸਾਡੇ ਲਈ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਪੰਥ ਪ੍ਰਥਮ ਹੈ, ਪੰਥ ਪਹਿਲੇ ਔਰ ਪੰਥ ਦੀ ਆਜ਼ਾਦੀ, ਕੌਮੀ ਘਰ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਦੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ, ਇਸ ਦੇ ਲਈ ਇਹ ਸਾਡੇ ਵੀਰ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਮਰਪਿਤ ਨੇ। ਬੜੀ ਚੰਗੀ ਸੋਚ ਹੈ, ਨਿਖਰੀ ਹੋਈ ਸੋਚ ਹੈ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਠੀਕ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅੱਜ ਜੇ ਅਸੀਂ ਪਰਖ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਸਿੱਖ ਹੋਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਸਿਰਫ ਸ਼ਕਲ ਕਰਕੇ ਜਾਂ ਕੋਈ ਰਿਚੁਅਲਸ ਕਰਕੇ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਸਿੱਖ ਸੱਚ ਹੱਕ ਇਨਸਾਫ ਦੇ ਰਸਤੇ ਦਾ ਪੰਥੀ ਹੈ, ਇਸ ਦੇ ਲਈ ਪਹਿਰੇਦਾਰ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਔਰ ਗੁਰੂ ਪੰਥ ਦੀ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਲਈ ਜਿਹੜਾ ਕ੍ਰਾਈਟੇਰੀਆ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਰੱਖਿਆ ਕਿ ਜੋ ਤੋ ਪ੍ਰੇਮ ਖੇਲਣ ਕਾ ਚਾਓ, ਸਿਰ ਧਰ ਤਲੀ ਗਲੀ ਮੇਰੀ ਆਓ, ਇਤ ਮਾਰਗ ਪੈਰ ਤਰੀਜੈ, ਸਿਰ ਦੀਜੈ ਕਾਣ ਨਾ ਕੀਜੈ। ਔਰ ਪਿਆਰ ਦੀ ਖੇਡ 'ਚ ਆਪਾਂ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰਨਾ ਇਹ ਕੋਈ ਆਸਾਨ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਇਹ ਇਸ਼ਕ ਦਾ ਨਾਂ ਹੀ ਇਹ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਇਸ਼ਕ ਹਕੀਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਔਰ ਹੁਣ ਦੇ ਜੇ ਅਸੀਂ ਪਿਛਲੇ 4 ਦਹਾਕਿਆਂ ਵੱਲ ਨਜ਼ਰ ਮਾਰੀਏ, June 84 ਦੇ ਪਹਿਲੇ ਹਫ਼ਤੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ, ਹਾਲਾਂ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ June 84 ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਮਤਲਬ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੈ 13 April 1978 ਦੇ ਸ਼ਹੀਦ, ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪੰਜਾਬੀ ਸੂਬੇ ਦੇ ਸ਼ਹੀਦ, ਇਹ ਸਾਰੇ ਹੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਪਰ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਸਟਰਗਲ ਦੀ ਐਕਸਕਲੂਸਿਵਲੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ, ਫਿਰ ਪੋਲੀਟੀਕਲੀ ਪੰਥ ਨੇ ਜੋ ਸੰਤ ਪਿੰਡਾਂ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਬਚਨ ਸੀ ਕਿ ਜਿਸ ਦਿਨ ਭਾਰਤੀ ਫੌਜ ਦੇ ਪੈਰ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਹਦੂਦ ਵਿੱਚ ਪਏ, ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਦੀ ਨੀਂਹ ਰੱਖੀ ਜਾਵੇਗੀ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਜੇ ਇਹਨਾਂ 4 ਦਹਾਕਿਆਂ ਦੇ ਵੱਲ ਹੀ ਨਜ਼ਰ ਮਾਰੀਏ ਤਾਂ ਕਿੰਨੀ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਸੂਰਮੇ, ਸਾਡੇ ਸੂਰਬੀਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਜਾਨਾਂ ਕੁਰਬਾਨ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ ਔਰ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਆਪਣਾ ਰੁਤਬਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਉਸ ਦੇ ਲਈ ਜਿਹੜੇ ਜਿਉਂਦੇ ਨੇ, ਕਈ ਵਾਰ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਦੇ ਲਈ ਜਿਉਂਦੇ ਹੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਰ ਪਲ ਮਰਨਾ ਪੈਂਦਾ। ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਆਪਣਿਆਂ ਦੀ, ਜਿਵੇਂ ਵੀਰ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਭਾਈ ਜਿਹੜੇ ਲੱਤਾਂ ਖਿੱਚਣ ਵਾਲੇ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਇਸ ਰਸਤੇ ਨੂੰ, ਆਪ ਤਾਂ ਜਿਹਨੂੰ ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿਤੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਵੀ ਆਪ ਨਾ ਦੇ ਚੁਰੂ ਭਰ ਪਾਣੀ ਤਹਿ ਨਿੰਦੇ ਜੈ ਗੰਗਾ ਆਨੀ, ਕਿ ਆਪ ਉਹ ਚੁਲੀ ਭਰ ਕੇ ਪਾਣੀ ਦੇਣ ਦੇ ਸਮਰੱਥ ਨਹੀਂ ਨੇ, ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ ਗੰਗਾ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਜਾਂ ਦਰਿਆ ਵਗਾਉਣ ਦੀ ਸਮਰੱਥਾ ਰੱਖਦਾ, ਉਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਸਵਾਲ ਚੁੱਕੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਭਾਈ ਜਿਹੜੇ ਸੇਵਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੱਤ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਸਾਡਾ ਪ੍ਰਣਾਮ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ ਕੁਛ ਕਰਨ ਦੇ ਸਮਰੱਥ ਨਹੀਂ ਨੇ ਪਰ ਗੁਰੂ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਅਰਦਾਸ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਗੁਰੂ ਦੇ ਪਿਆਰੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਇੰਤਜ਼ਾਰ 'ਚ ਨੇ ਕਿ ਗੁਰੂ ਸਾਨੂੰ ਸਮਰੱਥਾ ਦੇ, ਸਾਧਨ ਦੇ, ਅਸੀਂ ਕੁਛ ਕਰ ਸਕੀਏ,
जिस बारे क्रिश्चियनिटी का भी कहना है कि दे आलसो सर्व हु स्टैंड एंड वेट कि जेडे इंतजार च ने वह भी कबूल ने ते जेडे अदरवाइज इन्होंने दा काम जे निंदा करना ही है तो फिर उन्होंने भी असी शुक्रिया ही दे दिने क्योंकि ये भी कबीर साहब ने याद दहानी करवाई हुई है कि निंदो निंदो मोको लोग निंदो निंदा जन को खरी प्यारी निंदा बाप निंदा महतारी निंदा हुए ता बैकुंठ जाइए जां एक थां होर है हमरे कपरे निंदक तोए आम भी साडे बजुर्ग कहंदे हुंदे सी जदों तुसी किसे दी निंदिया करदे हो तुसी उहदे पाप धो रहे हुंदे ते मैनूं इह समझ नहीं सी कि भई इह कित्थों आया इह फ्रेज़ भी ते जदों हमरे कपरे निंदक तोए कबीर साहब दा फिर मैं कहा इह है बजुर्गां ने उन्हां नूं कहा कि भई जदों कोई तुहाडी निंदिया कर रहा हुंदा उदों मानो वो तुहाडी होमे नूं जिहड़ा है वह टिकाने रख रहा हुंदा ते होमे ही बहुत वार साडे आलमोस्ट सारे रोगों का कारण है होमे धीरग रोग है दारू पी समाहे कृपा करे जे अपनी ता गुर का शब्द कमाहे कह नानक सुनो जनो इत संजम दुख जाए होमे काम क्रोध लोभ मोह अहंकार होमे दे बच्चे ही ने उस चो ही निकलते हैं सो असी नानक प्रोड्यूस उन्हां दा बहुत शुक्रिया अदा करते हैं महाराज उन्हां नूं होर कामयाबियां देण चढ़दी कला देण और इवें ही पंथ की बेहतरी लई अपनियां सेवावां भी देण और इस रस्ते ते मजबूती नाल तुरदे रहण असीं उन्हां सारे व्यूअर्स दा शुक्रिया अदा करते हैं कल दा साडा प्रोग्राम बहुत पसंद किया गया हालां आम तौर पर जिहड़ा मुख प्रोग्राम हुंदा नालों नाल तां जो देख रहे हुंदे ने और जिमें जिन्हें चैनल तुसी गणांदे उन्हां ते चल ही रहा हुंदा पर साडे लई इक क्राइटेरिया क्योंकि फेसबुक ते सानू बहुत थावां ते ब्लॉक कीता होया है यूट्यूब ते भी हालांकि बहुत वारी नोटिफिकेशन जां दूसरी नहीं जांदी पर सानू उहदे तों इक अंदाजा हो जांदा है कि भाई किस लैवल दे उत्ते जिहड़ा है वो साडी रीच हुई है और जिहड़ा फुल डेढ़ घंटे का प्रोग्राम है आलमोस्ट 11,000 तो ज़्यादा व्यूअर्स ने पिछले 24 घंटे दे विच देखिया है वड्डी गिणती च कमेंट ने जिहड़े साडे लई इनपुट भी हुंदी है और जिहड़े इंडिविजुअल सैगमेंट्स अपलोड हुंदे ने उहनां दे उत्ते भी फिर सानूं अंदाजा हुंदा है और क्योंकि पहला गल तां सरी दा रेफरेंडम सारियां नज़रां उधर लगियां होईयां सी फिर सानूं इस गल दी खुशी है जिवें अज आस्ट्रेलिया तों वी वीर नाल गल हो रही सी उह कहिंदे जे असीं G20 जो चल्लिया सारा चलण तों पहलां हुण तक साडा उन्हां दा एक पूरा नौजवानों का ग्रुप है जिहड़े मिलदे ने 15-20 सिंह वो आपस डिस्कस करते हैं तो उन्होंने कहा जी असीं जिहड़ा सारा ही नैरेटिव है TV84 का ही उड़ीकते हुंदे हैं कि किस इशू ते उन्होंने की किया उन्होंने कहा भी G20 ते भी TV84 का नैरेटिव भी जिहड़ा वो सारिया ने पसंद किया और इस तरह साडी तां कोशिश हुंदी है इसलिए असीं अखीरले मिनट तक और असीं अपने उन्हां सारे गुमनाम ਵੀਰਾਂ ਦਾ ਵੀ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਭੈਣਾਂ ਦਾ ਵੀ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਕੋਈ ਸਟੋਰੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਸਿੱਖ ਨੁਕਤਾ ਨਿਗਾਹ ਤੋਂ ਅਹਿਮੀਅਤ ਵਾਲੀ ਹੈ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਭੇਜ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਰਿਸਰਚਰ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਨੇ ਤਾਂ ਉਹ ਵੀ ਸਾਡੀ ਮਦਦ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਇਸ ਲਈ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਇਹ ਵੀਰ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਯੂ ਆਰ ਆਲਵੇਜ਼ ਔਨ ਦਾ ਟੋਪ ਵੈਨ ਇਟ ਕਮਸ ਟੂ ਨਿਊਜ਼ ਐਨਾਲਿਸਿਸ ਉਹ ਇਸੇ ਲਈ ਸੰਭਵ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਵੀਰਾਂ ਭੈਣਾਂ ਦੀ ਇਨਪੁੱਟ ਵੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਔਰ ਸਾਡੀ ਆਪਣੀ ਵੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਇਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮਿਹਨਤ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਨੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ ਪਰ ਉਹ ਅਸੀਂ ਆਸਾਨ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦੇ ਸਾਨੂੰ ਚਾਅ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਕਿ ਭਾਈ ਦੁਸ਼ਮਣ ਦੇ ਤੀਰ ਜਿਹੜੇ ਪਾਸਿਓਂ ਮਰਜ਼ੀ ਆ ਰਹੇ ਹੋਣ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੜ ਕੇ ਰੋਕ ਕੇ ਵਾਪਸ ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਕਿਵੇਂ ਠੋਕਣੇ ਨੇ ਇਹੀ ਸਿੱਖ ਨੈਰੇਟਿਵ ਔਰ ਲੜਾਈ ਤਾਂ ਬਰਤਾਂਤ ਦੀ ਹੈ ਨੈਰੇਟਿਵ ਦੀ ਹੈ ਉਹ ਜ਼ਮਾਨੇ ਗਏ ਜਦੋਂ ਕਿ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਅਕਸਰ ਇਹ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਵੀ ਜੰਗ ਦੇ ਮੈਦਾਨ 'ਚ ਜਿੱਤ ਹਾਰ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਹੁਣ ਬਹੁਤ ਵਾਰ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਜੰਗ ਦੇ ਮੈਦਾਨ 'ਚ ਜਿੱਤ ਵੀ ਗਏ ਹੋ ਲੇਕਿਨ ਜਿਵੇਂ ਕੱਲ੍ਹ ਇੱਕ ਸਾਡੇ ਵਿਊਅਰ ਜਿਹੜੇ ਤਾਊ ਜੀ ਕਰਕੇ ਮੈਨੂੰ ਲਿਖਦੇ ਨੇ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਤਾਊ ਜੀ ਕੱਲ੍ਹ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕਿਹਾ ਵੀ ਅੰਦਰ ਕੁੱਟ ਖੁੱਟ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਮੂੰਹ ਸਜਾਇਆ ਹੋਇਆ ਲੱਤਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਵਿਕਦੀਆਂ ਨੇ ਕਹਿੰਦੇ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਦੇ ਐਂ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਹੁਣ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਵਾਪਰਿਆ ਕੀ ਹੈ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰਭਾਵ ਕੀ ਦੇਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਨੈਰੇਟਿਵ ਕੀ ਹੈ ਸੋ ਅੱਜ ਜਦੋਂ ਬਾਰ ਬਾਰ ਨੈਰੇਟਿਵ ਲਈ ਪੰਜਾਬੀ ਲਫ਼ਜ਼ ਬਿਰਤਾਂਤ ਹੈ ਪਰ ਮੈਂ ਦੋਨੋਂ ਹੀ ਲਫ਼ਜ਼ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਤਾਂ ਕਿ ਸਮਝ ਗੋਚਰਾ ਹੋਏ ਹੁਣ ਇਸੇ ਹੀ ਖ਼ਬਰ ਨੂੰ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਲੀਡ ਖ਼ਬਰ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਡਿਸਕਸ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜਸਟਿਨ ਟਰੂਡੋ ਦੀ ਦਿੱਲੀ ਵਿਜ਼ਿਟ ਬੇਸ਼ੱਕ ਕੱਲ੍ਹ ਤੱਕ ਜਿਹੜੀ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਉਹਦੇ 'ਚ ਅਸੀਂ ਇਹ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਕਿ ਵੀ ਕਿਵੇਂ
ट्रूडो ने लाल अखां करके मोदी नूं दो तीन गल्लां बड़ियां स्पष्टता दे नाल कहीआं कि भाई कनेडा भारत नहीं है। जिथे हुण भारत दे हवाले नाल तां अज ही हुण कुछ यूट्यूबर इंडिया दे जिहड़े पिछले दो तीन दिनां तों बड़े औच सी कि जी कूटनीतिक कामयाबी डिप्लोमैटिक सक्सैस, उन्होंने बाइडन का वियतनाम जा के जिहड़ी उहदी कीती हुई प्रेस कॉन्फ्रेंस है उहदा हवाला दित्ता कि भी जिवें उन्हें कहा भी एडा वड्डा लोकतंत्र अपने आप नूं कहण वाले मदर ऑफ द डेमोक्रेसी, और कल्ला यही नहीं कि भी कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं, जिहड़ा अमरीका दे मीडिया वालियां दियां पूरियां गड्डियां भरियां होईयां सी जहाज़ां चों उतरे जां दूजे, जदों बाइडन ते ओह मिले उन्हां नूं दूर एक सैक्लूडेड थां ते लजाया गया, उन्हां नूं साइड तों ही दूर कर दिता गया, कोई पिक्चर लैण दी आग्या नहीं, कोई दूसरा नहीं। और वो वियतनाम हुण तुसीं कंपेयर करो, एक पासे अखौती मदर ऑफ डेमोक्रेसी है, दूसरे पासे वो वियतनाम है जिन्हों अमरीका ने कारपेट बॉम्बिंग करके खून दे नाल लथपत कर दिता सी। अज भी जदों तुसीं वाशिंगटन डीसी जाओ, जिहड़े दो तीन मैमोरियल बड़े विजिटर जिहड़े इंटरनेशनल आउंदे ने वो देखदे ने, उहनां दे विच जाहिर है कि भी सैकंड वर्ल्ड वॉर नाल संबंधित एक नवीं एडिशन है, पर वियतनाम और वो एक ग्रेनाइट वॉल दे उत्ते 60,000 तो ज़्यादा अमरीकन फौजियां दे नां लिखे हुए ने जिहड़े वियतनाम वॉर दे विच मारे गए। सो वियतनाम वॉर मेमोरियल है, फिर कोरियन वॉर मेमोरियल है कोरिया दी जंग दे विच, और वियतनाम दी जंग वेले एक वियतनाम नूं जिहड़ा है वो सोवियत यूनियन चीन दूजे मुल्क सपोर्ट कर रहे सी, दूसरे नूं अमरीका सपोर्ट कर रहा सी, और अमरीका ने जिहड़ा है वो ਕਿਵੇਂ ਉੱਥੇ ਬੰਬਾਰਡਮੈਂਟ, ਔਰ ਆਪਣਾ ਜੇ 60,000 ਸੋਲਜਰ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਮਰਿਆ ਤੇ 1 million ਵਿਤਨਾਮੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮਾਰੇ, ਔਰ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਵਿਤਨਾਮੀਆਂ ਦੇ ਕੋਲ ਪ੍ਰੋਪਰ ਯੂਨੀਫਾਰਮ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਨੰਗੇ ਪੈਰੀ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਬੜਾ ਏਸ਼ੀਆ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਲੈਂਡਸਕੇਪ ਹੈ ਜੰਗਲ ਜਾਂ ਦੂਜੇ ਤੀਜੇ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵਿਲ ਸੀ ਜਿਸ ਲੈਵਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਰੈਜ਼ਿਸਟੈਂਸ ਦਿੱਤੀ, ਇਵੈਂਚੁਅਲੀ ਅਮਰੀਕਾ ਨੂੰ ਉੱਥੋਂ ਦੌੜਨਾ ਪਿਆ, ਔਰ ਉਹ ਦੋਨੋਂ ਅੱਡ ਸੀ, ਲੇਕਿਨ ਇਵੈਂਚੁਅਲੀ ਅੱਜ ਵਿਤਨਾਮ ਫਿਰ ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੋਵੇਂ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਗਏ, ਜਦੋਂ ਹੈ ਤਾਂ ਪ੍ਰੋਕਸੀ ਵਾਰ ਸੀ, ਅਮਰੀਕਾ ਔਰ ਸੋਵੀਅਤ ਯੂਨੀਅਨ ਕੋਲਡ ਵਾਰ ਈਰਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੀ ਖੇਡ ਖੇਡ ਰਹੇ ਸੀ, ਜਦੋਂ ਹੁਣ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਵਿਤਨਾਮ, ਅੱਜ ਵਿਤਨਾਮ ਐਜ਼ ਏ ਕੰਟਰੀ ਉਹ ਤਾਂ ਡੈਮੋਕ੍ਰੇਸੀ ਦਾ ਚੈਂਪੀਅਨ ਬਣਿਆ ਕਿ ਬਾਈਡਨ ਦਿੱਲੀਓਂ ਉੱਡ ਕੇ ਜਾ ਕੇ ਵਿਤਨਾਮ ਜਾਂਦਾ, ਉੱਥੇ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਕਰਦਾ, ਅਮਰੀਕਾ ਨਾਲ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਚੰਗਾ ਟ੍ਰੇਡ ਹੈ, ਹਾਲਾਂ ਹੁਣ ਅਮੈਰੀਕਾ ਉਸ ਵਿਤਨਾਮ ਨੂੰ ਫਿਲੀਪੀਨਸ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਉਸ ਪੈਸੀਫਿਕ ਦੇ ਮੁਲਕ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚੀਨ ਦੇ ਅਗੇਂਸਟ ਵੀ ਵਰਤਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ, ਸਾਊਥ ਕੋਰੀਆ, ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਵੈਲਿਊਜ਼ ਦੀ ਕਿ ਉਹ ਵਿਤਨਾਮ ਜਿਹਦਾ ਅੱਧਾ ਹਿੱਸਾ ਬਿਲਕੁਲ ਲੈਫਟਿਸਟ ਕਮਿਊਨਿਸਟ ਸੀ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਅਮਰੀਕਾ ਨੇ ਤਬਾਹ ਕੀਤਾ, ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਮਿਲੇ ਨੇ ਅੱਜ ਜੇ ਵਿਤਨਾਮ ਤਰੱਕੀ ਯਾਫਤਾ ਮੁਲਕਾਂ 'ਚ ਡਿਵੈਲਪਿੰਗ ਨੇਸ਼ਨਸ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਧਰਤੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਫਰੀਡਮ ਆਫ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਵੀ ਰੱਖੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਸੋ ਇਹ ਆਪਣੇ ਆਪ 'ਚ ਹੀ, ਹੁਣ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕਹੋ ਜੀ ਕਿ ਮੋਦੀ ਵਿਸ਼ਵ ਗੁਰੂ ਬਣ ਗਿਆ ਭਾਰਤ, ਆਪਣੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਤੁਸੀਂ ਝੂਠ ਬੋਲੀ ਜਾਓ, ਲੇਕਿਨ ਇਸ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਇੱਕ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਸਮਥਿੰਗ ਸੈਡ, ਇੱਕ ਹੁੰਦਾ ਸਮਥਿੰਗ ਨੋਟ ਸੈਡ, ਅਨਸੈਡ। ਕਈ ਵਾਰ ਅਨਸੈਡ ਦਾ ਇੰਨਾ ਮੈਸੇਜ ਹੁੰਦਾ, ਉਹ ਮੀਡੀਆ ਫਿਊਮ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਅਮੈਰੀਕਨ ਨੇ ਉਹ ਤਾਂ ਜਿੱਥੇ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਜਾਂਦਾ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਹੁੰਦਾ ਓਵਰਆਲ ਫਰੀਡਮ ਆਫ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਇਹ ਕਿਸ ਕਿਸਮ ਦੀ ਡੈਮੋਕ੍ਰੇਸੀ ਹੈ ਕਿ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਜੁਆਇੰਟ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ, ਤੁਸੀਂ ਦੂਸਰੇ ਮੀਡੀਆ ਨੂੰ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਇੰਟਰੈਕਟ ਕਰਨ ਦਾ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਹੇ, ਔਰ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ ਜਿਹੜੇ ਦੂਸਰੇ ਘੱਟ ਜਿਹਨਾਂ ਤੋਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖਤਰਾ ਸੀ ਇੰਡੀਆ ਨੂੰ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਨੀਕਸ ਨੂੰ ਕਰਕੇ ਉਰਿਓਂ ਪਰਿਓਂ ਉਹ ਜਿਹਨਾਂ 'ਚ ਬੜੀਆਂ ਬੜੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਲਿਆ ਕੇ ਸ਼ੀਟਾਂ ਲਾਈਆਂ ਹੋਈਆਂ ਸੀ ਉਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਉਹ ਗਰੀਬਾਂ ਦੀਆਂ ਬਸਤੀਆਂ, ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਜਾ ਵੜੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜੋ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜਲੂਸ ਕੱਢਿਆ। ਸੋ ਇਹ ਇੱਕ ਆਪਣੀ ਥਾਂ 'ਤੇ ਹੈ ਕਿ ਵੀ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਆਪਣੀ ਪਿੱਠ 'ਤੇ ਥਾਪੀ ਦੇਈ ਜਾਣ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜਲੂਸ ਨਿਕਲਿਆ। ਔਰ ਜਿਵੇਂ ਅਸੀਂ ਕੱਲ੍ਹ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਫਾਈਨਲ ਡੈਕਲਰੇਸ਼ਨ ਹੈ G20 ਦੀ, ਹੁਣ ਅਸੀਂ G21 ਕਿਹਾ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜਾ ਅਫਰੀਕਨ ਯੂਨੀਅਨ ਦੇ ਮੁਲਕ ਵੀ ਉਹਦੇ ਮੈਂਬਰ ਬਣ ਗਏ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਬ੍ਰਾਜ਼ੀਲ 'ਚ ਜਦੋਂ ਹੋਏਗੀ ਨੈਕਸਟ ਉਹ G21 ਹੋਏਗੀ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਰਸ਼ੀਆ ਚਾਈਨਾ ਦੀ ਜਿੱਤ ਹੈ ਔਰ ਅਮਰੀਕਾ ਔਰ ਯੂਰਪ ਦੀ ਹਾਰ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਯੂਕਰੇਨ ਨੂੰ ਦੇ ਮੁੱਦੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਰੂਸ ਨੂੰ ਐਗਰੈਸਰ ਕਹਿਣਾ ਮਾਈਨਸ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਸੋ ਵਾਟਰਿੰਗ ਡਾਊਨ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਰਾਦਰ ਟੋਟਲੀ ਐਵੇਜ਼ਨ ਹੈ ਉਸ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਨਾਲੋਂ ਜਿਹੜੀ ਇੰਡੋਨੇਸ਼ੀਆ ਦੇ ਬਾਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ G20 ਦਾ ਇਕੱਠ ਹੋਇਆ
उस दे विच लिया गया सी। हुण असी जिहड़ा गल करदे आ कैनेडा, हुण कैनेडा दुनिया दीआं 10 वड्डीआं इकोनमीज जांदा भारत दा जिहड़ा उह की भारत ने मुकाबला करना है। कैनेडा दा 1 बिलियन 400 मिलियन दा मुल्क है ते उह अप चौथी थां ते $2 ट्रिलियन दी इकोनमी ते खड़े ने। कैनेडा 40 मिलियन है, इलाका वाइज सब तो वड्डा दुनिया के मुल्कां च आंदा। रशिया का कुछ हिस्सा मिला लो तो रशिया हुंदा, वैसे जे तुसी टैक्निकली देखो तो सब तो वड्डा, सिर्फ 40 मिलियन लोग ने। अज भी जिहड़े भी लोग दुनिया चों किते आना चाहते ने स्टूडेंट के नाँ थले जां अदरवाइज, अमरीका नालों भी कैनेडा नूं तरजीह दित्ती जांदी है क्योंकि वैलफेयर सिस्टम है, हैल्थ है, दूजा एक हैप्पी मुकाम है। हालांकि हुण उत्थे अपने किस्म के क्राइसिस ने, कैनेडा ने खुले हत्थां नाल हर एक नूं वेलकम किया जदों सीरियन क्राइसिस चल रहा सी। अमरीका भी हालां जिम्मेवार यही होंदे ने हर थां ते क्राइसिस पैदा करन लई, पर रिफ्यूजी लैण लई रिलक्टेंट सी। कैनेडा हमेशा ओपन रहा, उन्होंने जिहड़ा उन्होंने एक्सैप्ट किया। आप जस्टिन ट्रूडो जाके जिहड़ा वो सीरियन रिफ्यूजीज नूं उन्हें जिहड़ा वो रिसीव किया सी। इसे तरह अमरीका दे विच तां बाद दे विच असाइलम्स अप्रूव होणियां शुरू हुई हैं। जे कैनेडा दे विच असाइलम लई लफ्ज़ रिफ्यूज जां रिफ्यूजी जिहनूं मिलदी है कहा जांदा है। हुण जिहड़ा क्यूबेक सूबा है, इस गल दा ध्यान रहा कि जस्टिन ट्रूडो जां इस दे फादर ट्रूडो ये फ्रेंच ओरिजन दे ने, इन्हां दा पिछोकड़। और कैनेडा भर दे लोक जिहड़े ने जिहड़े नवें आउंदे सी उह भावें ब्रिटिश कोलंबिया च सी, उह रिफ्यूजी स्टेटस अप्लाई करन लई मॉन्ट्रियाल आउंदे सी। उन्हां नूं सी कि भी क्योंकि उन्हां दे स्टेटां दे लॉ भी डिफरेंट ने, इन्नी क फ्रीडम है। और जिहड़ा जिहड़े क्यूबेक दे विच आउंदे ने जे उह फ्रेंच सिख लैण, और दूजे तो उन्हां नूं क्विक कैनेडियन सिटीजनशिप मिलदी है। अमरीका वांग फैडरल सिस्टम नहीं है कि जिहड़ा इमीग्रेशन है उह फैडरल दे कोल है। सो कैनेडा दे विच ऑलरेडी ईवन जिन्हां नूं एज़ ए मुल्क जिहड़ी है वह नहीं भी मानता मिली हुई, कैनेडा दे उत्थे रिफ्यूजी ऑफिस और क्यूबेक ने अपने ऑफिस खोले हुए ने कई थां ते इंडिपेंडेंट ऑफ कैनेडा। सो जिथे इस किस और असी जिक्र करते हैं भी 1980 और 1995 च क्यूबेक सूबे दे विच दो बार कैनेडा ने जिहड़ा वो प्लेबिसाइट जां रेफरेंडम जिहड़ा वो अलाउ कीता। हुण इन्हां हालातां दे विच और चार्टर ऑफ राइट्स कैनेडा दा जिहड़ा एक पावरफुल कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस है जे इसदा, जिहदे थले बहुत फ्रीडम्स की गल है, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रैशन वो कोर दे उत्ते, जमहूरीयत जां डेमोक्रेसी जां दूसरा जे असी ये अपनी मां बने हुए ने जमहूरीयत दे, जे असी ओल्ड उस ग्रीस वाल देखिए, एथेंस वाल देखिए जिथों सुकरात आया, प्लेटो आया, और उत्थे भी जिथे कि जनतक फैसले हुंदे सी, बेशक सुकरात नूं जहर दा प्याला दिता गया, पर तुसी ये देखते हो कि भी अल्टीमेटली ओपन च गल हुंदी सी कि भी उहदे ते चार्ज ये सी कि जी ये नौजवानां नूं भड़कांदा है, लेकिन फैसला लोकां वल्लों हुंदे। ठीक है भी कई वार लोग उस हाण दे नहीं हुंदे, उह गलत फैसला लै सकदे ने, जिस नूं सुकरात ने जिहड़ा वो लिमेंट किया सी, उन्हें कहा जी मैं इस शहर नूं प्यार करदा, तुहानूं पता नहीं है भी तुसी की कर रहे हो, और मैनूं यह दुख होएगा एक दिन जदों संसार दे लोग तुहानूं लानत पाणगे क्योंकि मेरा शहर है। सो कहण दा मतलब है कि ईवन उस जमाने च भी 2500 साल पहला सुकरात प्लेटो दे जमाने च भी अल्टीमेटली, हुण अज जदों असी प्लेबिसाइड जां रेफरेंडम जां राय शुमारी लफज इस्तेमाल करदे है तो यही है कि लोगों का ओपीनियन पुछो। सो 2500 साल पहला फार ऑफ जिथे निके निके शहर जड़े ने अपने आप सॉवरन रिपब्लिक सन, उन्हां च भी जड़े ने लोग फैसला करते सी, ते अज जिहड़े अपने आप नूं जमहूरीयत दी मां कहण वाले ने उन्होंने प्रेस भी थ्रोटल की हुई है, मीडिया रहिंदा मैनेज किया होया है, ईवन जिहड़े बाहरों आउंदे ने उत्थे G20 दे नां थले जिहड़ी सर्कस रची उहदे च भी उन्हां नूं अपनी गल कहण दा हक नहीं दित्ता गया, सवाल तां पुछणे दूर दी गल। हुण इन्हां हालातां च असीं समझदे हां कि जस्टिन ट्रूडो जिहड़े जदों पहली उन्हां ने जिहड़ी है 2018 दे विच शायद वो पहली बार भारत 2018 च उदों अपनी फैमिली नाल गए सी, कैबिनेट दे भी उन्हां दे नाल बंदे सी, और किवें उन्हां नूं जस्टिन ट्रूडो नूं ह्यूमिलेट कीता सी क्योंकि उन्हां दे उत्ते सिख, क्योंकि उन्हां उस तो पहला जस्टिन ट्रूडो इत्थे मैरीलैंड च अमेरिकन यूनिवर्सिटी च आए, और ये वो पीरियड सी कि जदों एक स्टूडेंट ने, पाकिस्तानी स्टूडेंट सी लाहौर तो, उन्हें
जड़ा वो सवाल भी किया कमेंट किया रादर उन्हें कहा जी कि भी मैं पंजाबी हाँ तो मैं बड़ी देख के खुशी होंगी है कि भी तुसी जड़े ने बहुत सारे पंजाबी साढ़े अपनी वजारत लाए हुए हैं और उदे थले उन्होंने जड़ा जस्टिन ट्रूडो ने बड़े फखर नाल कहा सी कि इंडिया की प्राइम मिनिस्टर की कैबिनेट भी उन्ने सिख नहीं ने जिन्ने कनेडा सो वो कनेडा सिखा ने अपनी थां भी बनाई है और वैसे भी उन्होंने पता है भी सिखा की देन की है कैनेडा की आर्थिकता सो यही जस्टिन ट्रूडो का सब तो वड्डा गुनाह बनया कि भी इंडिया ने यह देखा कि भी कनेडा तो असी सिखा बदनाम करन लई जां कनेडा वाले लोग नफरत करन एयर इंडिया वर्गा हादसा करवाया 329 बेगुनाह जड़े मुसाफर मरवाए और उन्हों सिखा के खाते कोई दो रावा नहीं ने कि ये इंडियन इंटैलीजेंस एजेंसी रा दा जड़ा काम सी मोहरे के तौर पर कौन वरत्या गया कि एक डिफरेंट कहानी होंगी है सानू पता है भी अज जो असी टारगेट किलिंग्स भी कहते हैं भावें फ्रंट के उत्ते गैंगस्टर होन लेकिन उन्होंने वर्त कौन रहा होंगे इस बारे कोई जड़ा किसी शक शुबा नहीं होंगे हूँ इस सब के बावजूद ये कारा करवाण तो बाद मीडिया ट्रायल किवें चलाया सिखा किवें बदनाम किया किवें विद इन कैनेडा उन्होंने जड़ा अपना ईवन विद इन पंजाबी मीडिया इंडो कनेडियन टाइम्स वर्गे और किस किस्म के उत्थे को बासी ना का बंदा वह अपना शो अज भी रन कर जड़ा रेफरेंडम के अगेंस्ट पूरी तरह भुगत रहा है और होर पेड एजेंट बहुत सारिया इन्ह दिन करतूतं फिर असी देखते हैं कि किवें कनेडा से डिप्लोमैटिक दबाव बनाया दो बार उन्होंने हाई कमिश्नर तलब किया फॉरन ऑफिस ने और जड़ा उन्होंने डिमार्श दिता और प्रोटेस्ट किया ट्रैवल एडवाइजरी दिती और इस सब दे ये तो हुण दे दौर दी है पर 2018 दे विच जिवें जस्टिन ट्रूडो नू जड़ा बेइज्जत किया गया किवें उन्होंने एक अटवाल ना दा बंदा जड़ा जिहदा वीज़ा जां जिहनू विच वाड़न च रोल ही जड़ा उन्होंने वैनकूवर स्थित इंडियन कौंसलेट का सी उहदी एक पिक्चर जड़ी है क्योंकि वह कन्विक्ट सी क्रिमिनल सी ओ जस्टिन ट्रूडो की वाइफ नाल जो ला के जो फाइनल डिनर होया देखो जी एक खालिस्तानी टैररिस्ट के नाल उहदी वाइफ खड़ी है और जस्टिन ट्रूडो खड़ा है ये वो हालांकि उन्होंने जो इनकुआरी ऑर्डर की उन्होंने देख लिया भी ये इतों ही इन्होंने प्लैन कर लिया कि भी उन्होंने जड़ा वो बदनाम करना तो लेकिन ये बावजूद मैं समझदा भी जस्टिन ट्रूडो दे कोल ये चॉइस जदों रहे उन्हें तो एज ए हमेशा ही रिस्पोंसिबल एक लीडर के तौर पर बिहेव किया लेकिन उन्हें देख लिया कि भी ये एनफ इज एनफ कि इन्होंने बहुत हत चुकी हुई है यही कारण है कि ट्रूडो की सिक्योरिटी एडवाइजर ने भी स्टेटमेंट दी कि भी इंडिया इंटरफेयर कर रहा है टारगेट किलिंग उस तो बाद होंगी है हरदीप सिंह निज्जर की फिर ट्रेड डील ट्रूडो कैंसल कर दे सिंगापुर च अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस भी जाने तो पहला करता कि भी आही दो मुद्दे फ्रीडम ऑफ एक्सप्रैशन और ये जड़ी इंडिया की इंटरफेयरेंस है हूँ जस्टिन ट्रूडो ने अपना काम मजबूती नाल कीता और जिन्हें जड़े बहुत क्लोजली वीडियोज़ वॉच कर रहे थे अज ही साढ़े वीर सुखविंदर सिंह वॉइस ऑफ खालसा वाले उन्होंने कहा कहते जी तुम देखिए जो वो हाथ मिला रहा है वो मोदी नाल ट्रूडो तो वो तो हाथ छड़ाने की कोशिश कर रहे मैं क्या जो तो सारे ने ही देखे बॉडी लैंग्वेज नज़र आ रही होंगी है की है क्योंकि मोदी का यह यतन सी कि भी उही दबा हेठ लियाण दा जां दूजा लेकिन जस्टिन ट्रूडो ने जड़ियां गल्लां कहियां सी ਉਹ ਉਹਨੇ ਖੁੱਲ੍ਹ ਕੇ ਕਹੀਆਂ ਉੱਥੇ ਵੀ ਜਾ ਕੇ ਕਹੀਆਂ ਬਾਈਡਨ ਤਾਂ ਦੂਜਾ ਆ ਕੇ ਵਿਤਨਾਮ 'ਚ ਕਹਿਣ ਅਤੇ ਵਿਤਨਾਮ ਵਾਲੀਆਂ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਉਹੀ ਗੱਲਾਂ ਬਾਈਡਨ ਨੇ ਕੀਤੀਆਂ ਫਰੀਡਮ ਆਫ ਪ੍ਰੈਸ ਫਰੀਡਮ ਆਫ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਮੀਡੀਆ ਹਿਊਮਨ ਰਾਈਟਸ ਉਹ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਪਰ ਟਰੂਡੋ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਖਲੋ ਕੇ ਕੀਤੀਆਂ ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਇਸ ਪਾਰਟ ਨੂੰ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਇਹ ਇੱਕ ਯੂਨੀਕ ਬੋਲਡ ਸਟੈਪ ਹੈ ਐਜ਼ ਏ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਉਹਨੇ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਹੁੰਦੇ ਆ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਚਾਰਟਰ ਆਫ ਰਾਈਟਸ कैनेडियन वैल्यू सिस्टम नू डिफेंड किया पर जाहिर है इससे कौम का दिल भी जितया क्योंकि असी समझते हैं कि हुण ये जिहड़े चीका मारदे ने इन्हों का वो पार्ट के जी हुण इन्हां दी खबर ट्रूडो इन इंडिया खालिस्तान रेफरेंडम हैड इन कैनेडा ANI उही राह दी जिहड़ी है एजेंसी मेन हुण कहा जी वो उत्थे इत्थे खालिस्तान रेफरेंडम के जी देख लो ट्रूडो ने जिहड़ा है वो किन्नी साडी परवाह कीती है फिर कल्ला यही नहीं एक राह दा एक बड़ा प्रोफेसनल उन्होंने मैं अगे भी जिक्र किया वेंटाच के नाँ थले
चैनल है जिन्हों पालकी शर्मा नाँ की बड़ी आर्टिकुलेट है बामणी और बड़े खतरनाक अंदाज लेकिन अज ही उसकी एक जड़ी वीडियो वो 10-12-15 मिनट की मतलब उस तो भी शायद घट है बिल्कुल इस दे उत्ते जस्टिन ट्रूडो तो ए साबित करन दा कि जिवें ट्रूडो नू तोए तोए हो गई उदी कैनेडा च भी ये हो गया दूजा फिर मैं ये देखिया कि भी ये तो वो तो मैनू पता है मैं हालां अज उहदे ते कमेंट भी पाया मैं कहा भी ये जिहड़ा है तुहाडा ये राह दा फ्रंट है तो वन साइडेड प्रोपेगेंडा है लेकिन फिर जदों तुसीं बाकी देखदे हो कि किवें वो जिवें डिसइनफो लैब ने साबित किया सी भी 650 तो ज़्यादा आउटलेट च वड़े हुए ने दूजे तीजे ने कैनेडियन मेन स्ट्रीम च भी इस किस्म का प्रभाव हालांकि एक स्नैक जरूर उस विजिट के नाल जुड़ता है कि 48 घंटे प्लेन जिहड़ा वो कैनेडा का ही हुंदा है जिहदे च उन्हां दा प्राइम मिनिस्टर जांदा है वो खराब रहा हुण वैदर उन्होंने कुछ किया है जां इस किस्म का सो ये एक जरूर जदों तुसीं क्योंकि उहदा बैकअप जांदे आ भी 2 दिन लग गए पर जस्टिन ट्रूडो ने कोई वो अपने कमरे च ही रहा इस पीरियड किसी नाल उन्हें इंटरैक्ट नहीं किया और जिहड़ी नैगेटिविटी की लाइन है वो असी देखते हैं भी एक पासे हुण दोनों ही कैनेडा उसे ही ब्रिटिश डोमीनियन है कैनेडा दे करंसी दे उत्ते भी जिहड़ा उन्हां दी पहला क्वीन दी सी हुण किंग चार्ल्स दी फोटो होएगी हुण ऋषि सुनक ने की बिहेव किया साडे सामने बिल्कुल एक हिंदुत्वा दा छोकरा उस तरह ही उहदी घरवाली और वह हिंदू मंदिर अक्षधाम हिंदू प्राइड जदों मिलदा भी है जिहड़ा मिनिस्टर नूं लैण गया वह जय श्री राम उच्ची सारी कहिंदा है भारत माता की जय और इस किस्म दा हनुमान चालीसा भी नाल पढ़ रहा हुंदा जो कोई भुलेखा नहीं रह गया हुण एक पासे 70 मैंबर पार्लियामेंट इहनूं ऋषि सुनक नूं लिख के दिंदे ने कि तू जाके सवाल चुकना और उदों तो यह मुकर गया कि जी ये ऑलरेडी फॉरन ऑफिस ने भी लिया होया जां दूजा इस दे उत्ते उहनूं लानता पई है हुण जिहड़ा है वह उन्हें ये देखते हैं कि भी जिहड़ी स्टेट्समैन की खबर है सुनक कन्फर्म्स रेजिंग ब्रिटिश सिक्स डिटेंशन विद मोदी रिपोर्ट कि जी वह कहता जी हाँ हाँ मैं सवाल चुकया पर जिहड़े ये मेन NGO रिप्रीव जिन्हें साबित किया भी ये आर्बिट्रेरी डिटेंशन है जौ जग्गी जौल दी उहदे च उन्होंने कहा व्हाट डिड ऋषि सुनक से टू नरेंद्र मोदी अबाउट द केस एंड हाउ डिड ही रिस्पोंड विदाउट आंसर्स टू दीज क्वेश्चन द प्राइम मिनिस्टर टॉक इज मीनिंगलैस ए माया फो है डायरेक्टर इस रिप्रीव ह्यूमन राइट्स ग्रुप की उन्हें क्या दसे कि इन्हें उन्होंने मोदी को की क्या मोदी ने अगों की क्या बाकी जड़ा है ये मीनिंगलैस है हूँ एक पासे उ ब्रिटन जित जिदा ताज इतने जिदे थले कैनेडा का डोमीनियन स्टेटस है वो उदा ये हाल है पर ऋषि सुनक दे मुकाबले हुण असी देखिए भी जे कैनेडा का प्राइम मिनिस्टर अड्डी गड के हकां दी वजात करदा कैनेडियन चार्टर ऋषि सुनक ने सिस्टम नूं पिट दिखाई है वो एक कलंक है जदों UK की हिस्टरी जिवें बोरिस जॉनसन जिहड़ा बड़ा उत्थे 26 जनवरी परेड ते भी चलिया सी दिल्ली च डिसग्रेस हो के निकलिया आने वाले पीरियड चो हो ही नहीं सकता हिंदू तवी जे इसका जिहड़ा करप्ट ना हो इन्हां दे DNA च है जिहड़ा निराज चौधरी इन्हां दा ही राइटर सी कि एवरी इंडियन इज जेनेटिकली करप्ट इहदे स्कैंडल निकलणगे आने वाले दिनां च कि भी की होया वो जिहड़ी ट्रेड डील करनी सी वह तो क्योंकि साबित आ हो गया कि भी अपने सहुरे नूं जिहड़ा इनफोसिस वाला है उहनूं फायदा पहुँचाना सी राम मूर्ति के नारायण मूर्ति के की है वह हुण डील नहीं अदरवाइज ये सी कि जी ये जो जाएगा तो उत्थे वो डील भी साइन हो सकती है लेकिन असी समझते हैं भी जस्टिन ट्रूडो ने रख विखाई है कैनेडा के प्राइम मिनिस्टर के तौर पर ही विल ऑलवेज बी रिमैंबर्ड कि वैल्यूज़ नाल समझौता नहीं किया लेकिन जिस अंदाज दे विच नैगेटिविटी मैं जस्ट हैडलाइनस ही पढ़ाँगा ईवन BBC जिहड़ी UK च छपदी है हुण उन्हां दे उत्ते उन्हां दे हिंदी पंजाबी एडिशन भी ने उन्होंने भी जिस किस्म दियां दे सिरलेख लाए इवें दसण लई भी जस्टिन ट्रूडो बिल्कुल उहदे पल्ले कुछ नहीं है एक तो मैं ANI का जिक्र किया भी उन्होंने ये कहा हुण BBC दे एक हैडिंग है जस्टिन ट्रूडो की भारत फेरी नूं कनेडा च असफल ते शर्मनाक क्यों आख्या जा रहा है हुण ये हैडलाइन ला रहा है पर जदों तुसीं उस खबर नूं देखदे हो जाके थले तो उहदे जदों उहनूं एक कोट किया है और कोट करदे आ जिहड़ा मेन अखबार है उन्हां दा टोरंटो सन
उसकी कोटिंग है कि टोरंटो सन ने अपनी रिपोर्ट च क्या हुण तुसी देखोगे भी खबर दा खबर की है ते हेडलाइन की है। बिल्कुल टोरंटो सन ने क्या बदकिस्मती नाल ट्रूडो नू लगदा है कि मोदी दियां घरेलू नीतियां दा असर उना दे अपने सियासी भविख ते भी पवेगा कि जो मोदी कर रहे है जे मोदी नू एंडोर्स करो ते ओ ता फ्रीडम और उस आवाज़ दा जिहड़ा ओ अलंबरदार है। बदकिस्मती नाल ट्रूडो नू लगदा है कि मोदी दियां घरेलू नीतियां दा असर उना दे अपने सियासी भविख ते भी पवेगा। ओ ना सिर्फ मोदी तो दूरी बना के रखना चाहते हैं सगों उन्हां दियां अखां विच अखां पा के भी देखना चाहते हैं। हुण इहदा असफलता नाल की तालुक है वो तो रेड आई है जिहड़ा कल असीं फ्रेज यूज किया उही टोरंटो सन इस्तेमाल कर रहा है कि डेलीबरेटली ट्रूडो ने कहा भी ये नाजी इकट्ठा होया है मैं असीं फ्रीडम दे अलंबरदार हैं तो डिस्टेंस ही रखो और इसलिए उन्हें मोदी दियां अखां च अखां पा के देखे और उन्होंने पता है कि भी वो जिहड़ा क्यों ये कर रहे हैं। और इस तरह जे असीं इन्हां दा दूसरा हिंदी बीबीसी का हेडलाइन देखते हैं जस्टिन ट्रूडो के भारत दौरे पर कैनेडा में क्यों उठ रहे हैं सवाल। ये दसना चाहते हैं कि जी जी वो नीति है वो कैनेडा के भी बड़ा जोड़े उन्होंने पेड कंजरवेटिव पार्टी कुछ रखे हुए हैं जा एक दो होर इस किस्म के जड़े ने वो नैगेटिविटी कर रहे हैं। फिर असी देखते हैं ट्रिब्यून का स्टैंडर्ड इन इंडिया जस्टिन ट्रूडो रिसीव्स फ्लैक फ्रॉम ऑपोजिशन बैक होम Why do India and Canadian PM Trudeau do not share the best of relations? कि जी उत्थे फस गया जहाज उड़ नहीं रहा और कनेडा जिहड़े ऑपोजिशन है उन्होंने पहले तुसी अपना हाल देखो भी तुहानू कांग्रेस की कह रही है जो तुसी विश्व गुरु बने हुए हो। फिर ये जिहड़ी इन्हां दी हिंदू दी है उन्हां दी बैलेंस्ड है कि कनेडियन प्राइम मिनिस्टर जस्टिन ट्रूडो डेलीगेशन डिपार्ट्स न्यू डेली आफ्टर एयरक्राफ्ट टैक इशू गेट्स रिजॉल्व और ये कि भी एयरक्राफ्ट दूसरा गया और जहाँ उन्होंने रिपेयर किया और ठीक हो गया। सो असी समझते हैं भी कुछ मोमेंट्स नू इतिहास फ्यूचर दे विच जज करता है। बहुत जल्दी मोदी जिहड़ा ऑलरेडी एक्सपोज्ड है इंटरनेशनल मीडिया सामने भी जो उन्हां दियां करतूतां ने जिस किस्म की नफरत नू वो फैला रहे ने वो होर भी जिहड़ा आने वाले दिनों च होएगा। जस्टिन ट्रूडो की ये फेरी भी जस्टिन ट्रूडो का स्टैंड भी अज भावें ये जिस किस्म की मर्जी नैगेटिविटी क्रिएट करन वो गोल्डन लैटर्स दे विच लिखा जाएगा सुनहरी हरफां दे विच लिखा जाएगा क्योंकि जदों सारे बाइडन और यूरोपियन मुल्क भी जड़े ने वो अपने वक्ती मफाद की खातर ईवन उन्होंने यूक्रेन नू भी डिच किया लेकिन जस्टिन ट्रूडो ने अपने छोटी जी माइनोरिटी जी है उस दे नाल और कनेडियन वैल्यूज़ के नाल खलोंदे आ उसनू बेशक ये ह्यूमिलिएशन एम्बैरसमेंट ये जो मर्जी लफज वरतन पर ट्रूडो नू हमेशा याद रखा जाएगा जिन्हों असी चैंपियन ऑफ ह्यूमन राइट्स कहते हैं जां जिहड़ा सच दे नाल खलोता है। जी डॉक्टर तुहाडा बहुत बहुत शुक्रिया। सो अथने ब्रेक व्यूअर्स है तुसां इसी तरह बने रहना मिलते हैं छोटे जे ब्रेक तो बाद।